भाई साहब, वही तो भाई। क्या तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल आप सभी के। तो रैंडमली मैं आया हुआ था, खेत में काम था मेरे को। तो पीछे आप देख सकते हो 2 बाइकर्स आ चुके हैं। आज बोल रहे हैं ब्लॉग पे जाना। तो हेलमेट मैंने लाई नहीं थी, तो ये भाई लोग ही हेलमेट लेके आए। अभी चलते हैं लोकेशन पे। भाई लोग बोल रहे हैं हमने देखी हुई है, वहाँ पे लोकेशन पे चल के मिलते हैं आपको अभी। तो अभी गाइस निकल चुके हैं आज की लोकेशन के लिए अपन। तो देखते हैं कहाँ लेके चलते हैं। इन्होंने कौन सी लोकेशन डिसाइड कर रखी है, की भी है या नहीं। अभी जहाँ लेके चलते हैं भाई। आप लोग बने रहिए वीडियो के साथ। और जो लोग नए हैं चैनल पे, पेज पे, वो डेली ब्लॉग्स के लिए या ऐसे एडवेंचर्स ब्लॉग के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे कर दें। वीडियो के एंड तक बने रहिए गाइस, क्योंकि आपको आगे आगे और भी मज़ा आने वाला है इस ब्लॉग में। तो मज़े के लिए भाई थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए और एंजॉय कीजिए। वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। R15 RS 200 आज सिर्फ ऑफ रोडिंग करने का है बिडू। हो पानी भाई, आगे सांप भी सारा दिख रहा है। तो भाई ओ भाई, भाई लग जाएगी मेरे को लग रहा है यहाँ से। ओ भाई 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 मजा मस्त ऑफ रोड। आ जाओ। ओ भाई ये भाई अलग फील है, यही अलग फील होता है। R1 वाले भाई, हमारे RS वाले भाई कहाँ रह गए भाई? चेक कर सकते हो, हमारे RS वाले भाई कहाँ रह गए? कहाँ रह गए भाई वो? भाई हमारे RS वाले भाई कहाँ रह गए? हाँ RS वाले भाई, भाई क्या कर रहे हो यार, जल्दी निकलो भाई, ढीला बहुत है। बीच से निकलते हैं, इधर से पानी के बीच से। हाँ जा सकते हैं, दोनों फोन में शूटिंग चल रही है। तो गाइस पहुंच चुके हमारा एक राइडर।
भाई लोकेशन चेक करो। हाँ, हम ऐसी किसी लोकेशन में जाने की बात कर रहे थे जहाँ पे सिर्फ ऑफ रोड हो। चेक करो गाइस, चेक करो गाइस, चेक करो गाइस। लोकेशन ठीक है, कहीं और चले। वो क्या है? वो सामने क्या है? उधर सब्जी वगैरह लगाई है। सब्जी है वो? सब्जी चलें उधर ही। लोकेशन वो पूरा रास्ता पर है, मतलब वही डोंट केला। उधर क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे उधर? बातें करने हैं। हम है बुक में ये नहीं पता बाबा ए मनाल है। हाँ भाई, लोकेशन चेक कर सकते हो, आगे पीछे सब खाली एकदम। वीडियो बनाई है हमारी। हाँ तो आगे से बनाना है, पीछे बनानी चाहिए थी। चलो फिर और कोई लोकेशन देखे, कहाँ चलना है? चलो हाँ, इधर से चलते हैं, आगे से देखते हैं, वरना ऑफ रोड ही हो जाए हमारा कुछ। क्यों ऑफ रोड करें? देखते हैं भाई, अभी कुछ समझ नहीं आ रहा कहाँ जाएं कहाँ नहीं। अभी देखते हैं, जहाँ पे आज ऑफ रोड करने का ही मूड, ऑफ रोड ही करेंगे। हाँ भाई, हम धीरे हुए, इन लोगों ने खींच ली बाइक। ओ भाई भाई, इधर से हम मोहल्ले निकल जाएंगे आगे। इधर आओ, इधर देखते हैं अभी। तो क्या हमें इस साइड से दूसरी तरफ जाना चाहिए? इस साइड से दूसरी तरफ जाना चाहिए? हाँ मैं वो छोटी सी शैडो नहीं, वहाँ पे खड़े हो गए, एक फोटो। फोटो लेना, फोटो। हाँ फोटो लेना, फोटो वहाँ पे वो है भी। गाइस यहाँ पे आकर लग चुकी हैं। यहाँ का व्यू ज़रा चेक करो। व्यू तो इतना खास तो है नहीं, चलो खैर। बाइक्स आगे हमारे पीछे तीनों अभी सोचते हैं, कुछ शैतानी खोपड़ी में कुछ घूम रहा है। अभी सोच रहे हैं कि वही सब किया जाए। चलो आपको दिखाते हैं वीडियो में। चलो अभी रोहित जनाब, क्या किया जाए अभी? अभी स्टंट किए। स्टंट किया जाए अभी, कैसे किया जाए, करके दिखा सकते हो कुछ? हाँ। चलो फिर। यहाँ पे तो यहाँ पे हमें रोहित भाई अपनी RS 200 से कुछ करके दिखाने वाले हैं, क्योंकि एक तो ऐसी जगह पे है ना, किसी की टेंशन नहीं है, कोई लफड़ा नहीं है, एक तो अपना सेफ्टी रीजन से करते हैं। ओ भाई साहब, रोहित भाई वाह, भाई कती तबाही, कती तबाही। रोहित भाई बिल्ली नहीं पड़ेगी, बिल्ली इधर स्लिप कर रहा है। तो भाई बोल रहे अभी टायर स्लिप कर रहा है यहाँ पे। तो हमारी रानी वहाँ पे खड़ी हुई है अकेला एकदम शांति से। अभी अब भी लगी बात जाओ। थैंक यू।
गाइस जैसे एक हाथ से चेक कर सकते हो। गाइस ये देखते हो खड्डा पड़ चुका है। भाई कसम से पावर बड़ी जबरदस्त है इसकी यार, बड़ी जबरदस्त पावर है। हम साहिल प्रो भी दिखाएंगे पावर अपनी। अभी हमारे साहिल भाई आप क्या दिखाने चाहते हो अभी अपनी R15 पे? ट्राई करो। बिल्ली मारते साहिल भाई। अभी हमारा साहिल भाई लगा है हमें कुछ करके दिखाएंगे अपनी बाइक पे स्टंट कोई। भाई ध्यान से थोड़ा। हाँ अपनी ब्रेक मार के रेस साहिल भाई ये नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा भाई। पहले गियर में कर ले, पहले गियर में। भाई नहीं हो पाएगा साहिल भाई से यार। मैं करके आता हूँ। तो गाइस साहिल भाई से अभी कुछ करने तो हो नहीं रहा। अभी क्या ही कह सकते हैं हम। साहिल भाई की बाइक तो भाई ऐसे ही कुछ हुआ ही नहीं। साहिल भाई का रिएक्शन चेक करो भाई। कुछ हुआ ही नहीं बोलते बाइक में। अभी हो चुका है हमारा इधर जो भी रील वगैरह शूट करवाने थे, ब्लॉग जो किया वो किया घर पे। चलो खेत से उठाया था, अभी कुछ ना कुछ तो कर ही लिया, रील्स वगैरह बन गई। तो अभी ये लगी हैं हमारी बाइक से। साहिल भाई उधर भाग गए हैं, रोहित भाई खड़े हैं। तो साहिल भाई को घर से आ गया फ़ोन। तो अभी हम निकल रहे हैं भाई लोग अपनी बाइक पे घर के लिए सीधे। तो अभी मिलते हैं आपको रास्ते में सीधे। अभी आ चुके हैं घर। तो आते टाइम का ब्लॉग में शूट नहीं करवाया, वो इसलिए क्योंकि मेरा फ़ोन हो गया था स्विच ऑफ, पता नहीं क्या सीन हो गया था इसको, तो वो बंद हो गया था। अभी मैं आ चुका हूँ ब्लॉग। उम्मीद है आप सबको मेरा ब्लॉग पसंद आया होगा, और ऐसे ब्लॉग्स, ऐसी राइड्स के लिए चैनल को छोड़ो, भाई को सब्सक्राइब कर लो, लाइक करो, पेज को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, भाई के जल्दी से जल्दी बन के करवा दो। मिलते हैं आपको अभी नेक्स्ट ब्लॉग में।